अभी फूल ऐसे हो जाएंगे, थोड़ी देर में इसमें फूल हो जाए। थोड़ी चालू लग रही है, ये तो खत्म हो रही है थोड़ी थोड़ी, क्योंकि बारिश खत्म हो रही है ना, इसलिए खत्म हो रही है। पहले इतनी सर्दी लगती थी, अभी धूप निकली है तो बड़ा मजा आ रहा है। बारिश के बाद धूप इतनी प्यारी लग रही है, हमने रेनबो भी देख लिया। अल्लाह ताला आपका बहुत बहुत शुक्रिया, इतनी प्यारी रेनबो है। हमने पहले भी देखी है, छोटी सी, बिल्कुल छोटी सी, ये बड़ी वाली है। कुछ लोग इस जगह पे आते हैं जहाँ पे ना रेनबो उनको दिखती है, यहाँ पे सड़क होती है और यहाँ से रेनबो जाते हैं। और क्या, यहाँ एक साइड पे डॉट डॉट बादल है, एक साइड पे फुल व्हाइट बादल है। अब इनकी जंग हो जाएगी, फिर